स्कूल का खौफनाक रास्ता रात के सन्नाटे में सोनू धीरे धीरे पुराने स्कूल की तरफ बढ़ रही थी। पुराना स्कूल अंधेरे में और भी डरावना लग रहा था। टूटे हुए गेट की चरमराती आवाज, पेड़ों की सरसराहट और ठंडी हवा सोनू के कदमों को रोकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसके जिज्ञासु मन ने उसे आगे बढ़ने के लिए मजबूर कर दिया। सोनू ने धीरे से उस पुराने क्लासरूम का दरवाजा खोला। अंदर का माहौल ठंडा और खामोश था। धूल और जालों से ढकी पुरानी डेस्क और चेयर, दीवारों की दरारें और खिड़कियों से आती ठंडी हवा उस जगह को और डरावना बना रही थी। सोनू का दिल तेजी से धड़क रहा था, लेकिन उसने अपनी हिम्मत बरकरार रखी और कक्षा में कदम रखा। सोनू ने जैसे ही ब्लैक बोर्ड की तरफ देखा, वो धीरे धीरे हिलने लगा। ब्लैक बोर्ड पर सफेद चौक से खुद ब खुद शब्द उभरने लगे, मुझे शांति चाहिए। सोनू डर के मारे पीछे हट गई। हवा अचानक और ठंडी हो गई और कमरे में एक अजीब सी सिहरन फैल गई। अचानक अंधेरे में से एक भयानक औरत उभरी। उसकी सफेद खून से सनी साड़ी, बिखरे हुए बाल और गुस्से से भरी आंखें देखकर सोनू का शरीर कांप उठा। वह हवा में तैर रही थी और उसकी चीख से पूरा कमरा गूंज उठा। उसकी ओर इशारा करते हुए औरत ने कहा, यहाँ से चली जाओ, नहीं तो तुम भी यहीं फंस जाओगी। डर के मारे सोनू ने दरवाजे की तरफ दौड़ लगाई। वह तेजी से भाग रही थी और पीछे से औरत की डरावनी हंसी सुनाई दे रही थी। हर कदम पर सोनू को ऐसा लग रहा था कि औरत उसका पीछा कर रही है। जैसे तैसे उसने दरवाजे से बाहर छलांग लगाई। सोनू ने जब पीछे मुड़कर देखा तो औरत गायब हो चुकी थी। कक्षा अब पूरी तरह से खामोश थी, लेकिन उसके दिल में एक अजीब सा डर बना हुआ था। ब्लैक बोर्ड और फर्नीचर फिर से शांत हो गए थे, लेकिन कमरे की ठंड और डरावना माहौल वैसा ही था। सोनू ने बिना रुके स्कूल से बाहर भागना शुरू कर दिया। सुबह की हल्की रोशनी अब आसमान में फैल रही थी। पुराना स्कूल पीछे छूट रहा था, लेकिन सोनू के कानों में अब भी औरत की चीखें गूंज रही थीं। उसने पीछे मुड़कर एक बार देखा, लेकिन स्कूल की खामोशी ने उसे और भी डरा दिया। उसने मन ही मन तय कर लिया कि वह इस जगह कभी वापस नहीं आएगी। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो और आप और भी ऐसी दिलचस्प और डरावनी कहानियां सुनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें। आपकी सपोर्ट से हमें और भी बेहतरीन कहानियां लाने का हौसला मिलता है। धन्यवाद।